दोस्तों, अगर आप भी यूज करते हैं इन्फिनिक्स के स्मार्ट 10 को और इस फ़ोन के अंदर एक प्रॉब्लम है, किसी से आप बात कर रहे हो तो आपकी आवाज़ साफ आवाज़ वहाँ पे सुनाई नहीं दे रही है। यानी कि किसी से बात करते समय आपकी आवाज़ अच्छे से उसके पास नहीं जाती है, आवाज़ बहुत ही खटपिटी सी जाती है। तो आप अपने वॉइस को क्लियर वॉइस में कन्वर्ट कैसे करेंगे? किसी से बात करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ नहीं खड़ी होगी। करना क्या है, आपको सेटिंग्स को ओपन ना करके अपने डायलर एप्लीकेशन को ओपन करना है। डायलर एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स का लोगो मिलेगा। सेटिंग्स वाले लोगो पे आपको क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे की तरफ एक ऑप्शन है जिसका नेम है, ऊपर की तरफ मिलेगा क्लियर वॉइस कैप्चर। इसको क्लिक करके ऑन कर लीजिएगा। ऑन कर लेंगे, अब क्या होगा, किसी से आप बातचीत करेंगे तो आपकी जो कॉल की रिकॉर्डिंग होगी वो भी बहुत ही क्लीन रिकॉर्ड होगी। एंड यहाँ पर किसी से बात करेंगे तो आपकी बहुत ही जो आपकी आवाज़ उसके पास बहुत ही अच्छे से साफ सुनाई देगी और उसकी आवाज़ आपके पास बहुत ही अच्छे से साफ सुनाई देगी।